एरोप्लेन अगर किसी भी कारण से क्रैश होने वाला हो तो उसमें बैठे पैसेंजर्स का बच पाना लगभग नामुमकिन होता है, क्योंकि एरोप्लेन में बिजनेस क्लास हो या इकोनॉमी, इनमें पैसेंजर्स को पैराशूट नहीं दिया जाता। इसी वजह से 1971 से लेकर अब तक एरोप्लेन क्रैश में 1.5 लाख से भी ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यूक्रेन की एक इंजीनियरिंग टीम डिटेचेबल एरोप्लेन टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है। इसमें एरोप्लेन को इस तरह डिजाइन किया जाएगा कि किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में पायलट के एक बटन दबाने पर पैसेंजर वाला हिस्सा प्लेन के बाकी हिस्से से अलग हो जाएगा और इसके बाद 2 एडवांस पैराशूट की मदद से पैसेंजर वाले कैबिन को किसी भी वाटर सरफेस या लैंड सरफेस पर आसानी से उतारा जा सकता है। इस तरह सभी यात्री बिना किसी खरोच के सुरक्षित बच जाएंगे।